इतना बेस्ट पॉलिटिकल ब्लैक स्मिथ दुनिया में कोई नहीं मिलेगा जोर साहब। ये लोहा को कैसे कब हथौड़ा कब छेनी चलाना है इस हुनर में बड़ा जग जाहिर है। इनके विषय में अरे ऑप्शन में आएंगे तो फिर बोलेंगे ना, वो तो रिकॉर्ड की बात है। मैं कोई गाली तो नहीं दे रहा हूँ, मैं तारीफ कर रहा हूँ, क्योंकि हम लोग के भी वो नेता थे, हम लोग भेजते थे बिहार से, अभी भी बिहार से आते।